अरे दादा कोई तो है, मुझे इस रोड को पार करा दे आपसे बच्चा। अरे हट भैया, तुझे दिखाई नहीं देता आगे से कार आ रहा है। अरे हट राम, मुझे तो इतना भी पता नहीं था कि जो ये कार किन लिया जो कि इतना घमंड है। इस बेचारा गरीब दादी को रोड पार कराने की सीट पर तू उसे बुढ़िया बोल रहा है। अरे चलो दादी माँ, मैं तुझे हाथ पकड़ के इस रोड को पार करा देता हूँ। अरे दादी माँ, आपको चलने में दिक्कत हो रही है, इसीलिए मैं आपको काठ से एक संधार से झूला बना देता हूँ, जिनसे आपको चलने में दिक्कत भी नहीं होगी। उससे संधार से आप चलते रह जाओगे। अरे भाई, दुनिया में इज्जत नाम की कोई चीज ही नहीं है। यहाँ पर बेचारा दादी नीचे गिरा था, लेकिन ये राम उठाने की सीट पर उसे बुढ़िया बोल के भगा रही थी। गाइस, मैं दादी के लिए एक झूला बना रहा हूँ, तब तक आप सब वीडियो लाइक सब्सक्राइब कर देना। अरे दोस्तों, देखते देखते मैं दादी के लिए क्या शानदार से झूला बना दिया। चलो इसे लेकर दादी के पास जाता हूँ। लो दादी, मैं आपके लिए एक शानदार से झूला बना दिया।